क्या नाम है भैया आपका? हसन। हसन। हसन भाई, आपको क्या तकलीफ थी? हिचकी आ रही थी 2 दिन से। कैसे आ रही थी? वो एकदम हिचकी आ रही तो हिचकी कितने लगातार 2 दिन से 48 कलाक से आ रही थी? थी। बंद ही नहीं होती थी ना? बंद नहीं हो रही थी 48 कलाक 24 घंटे से। 48 कलाक 2 दिन से आ रही थी ना? फिर मैंने कुछ तुम्हारे पास आया तो जब बंद इस मशीन से, आई मशीन इस मशीन का पानी पिलाया तब से बंद हो गई थी, बराबर? घर पे जाए तक यानी, और कल का दिन और आज का दिन आई नहीं तो बंद ही नहीं हो रही थी, बंद ही नहीं हो रही थी। ओके, धन्यवाद, शुक्रिया।